कॉटन का कपड़ा जो भी है आप इसमें ला के धो लेंगे, ठीक है ना। ये 1 घंटा 22 मिनट का टाइम लेगा, ठीक है। यहाँ पे लाने के बाद ये स्टार्ट बटन को दबा देंगे तो पानी वगैरह सारा कुछ अपने से लेगा, ठीक है। आपको कुछ करना है, बस कपड़ा डाल के इसमें छोड़ देना है। हैवी सॉलिड में आप कोई सा भी मोटा कपड़ा धो सकते हैं, ठीक है ना। ये नॉर्मल कपड़ा के लिए, ये हैवी के लिए, ठीक है। एक्सप्रेस वॉश डेली यूज़ का कोई सा भी कपड़ा आप इसमें धो सकते हो। कॉटन हुआ, लिनेन हुआ, फिर सिंथेटिक जो भी है आप इसमें डेली यूज़ का धो सकते हैं। क्रेडल वॉश ये वर्क किया जो होता है कपड़ा मोती वगैरह का, ये उसके लिए। ये उलेन के लिए, ठीक है, उलेन में ही है खास। और ये डेमोड्रेंट कपड़ा आप धो रहे थे, लाइट चला गया, काफ़ी देर से लाइट नहीं आया, ठीक है ना, कपड़ा अंदर ही है, आपको लग रहा है कि कपड़ा हमको निकाल के बाहर धो लेना चाहिए, कपड़ा बाहर निकाले लेकिन पानी ड्रम में रह ही गया। तो ये पानी को ड्रेन करने के लिए है। इसमें यहाँ पे लाएंगे, मशीन को स्टार्ट कर देंगे, ड्रम के अंदर जो पानी रहेगा वो सारा आउटलेट होकर बाहर निकल जाएगा आपका, ठीक है। लाइट नहीं रहेगा तब भी? नहीं, लाइट रहेगा तभी सर। लाइट का ये फंक्शन कुछ इस साथ में। तो अगर लाइट नहीं है मान लीजिए 2 दिन से, और उसके बाद अगर हमको पानी ड्रेन करना है तो? लाइट नहीं है तो वेट करना पड़ेगा लाइट का सर। कोई उपाय नहीं है, ऐसे रह जाएगा अंदर में तो जम जाएगा नीचे में। बहुत पानी आप बाहर से निकलेगा, लेकिन क्या है कि सर अंदर ड्रम बड़ा है आपका, ये बाहर दिख रहा है लेकिन अंदर और भी बड़ा है, तो पानी वो निकालना पड़ेगा सर आपको। जब लाइट आएगा तभी वो हो पाएगा, ऐसे नहीं हो पाएगा सर। ये स्पिन ड्राई, बाहर कपड़ा मतलब करंट रहते हुए ही कपड़ा धो देना है। जी हाँ तो है। जैसे मान लीजिए आप प्रोग्राम चला रहे थे हैवी में, ठीक है ना, 2 घंटा 22 मिनट का प्रोग्राम था, आधा घंटा का प्रोग्राम हो चुका था, कुछ और बचा हुआ था, इस बीच अगर लाइट चला जाता है तो मशीन को छेड़छाड़ नहीं करना आपको। लाइट आ जाएगा तो जहाँ से बंद हुआ आपका मशीन वहीं पर से स्टार्ट हो जाएगा, अच्छा। ठीक है। ये स्पिन के लिए है, ये रिंस प्लस स्पिन के लिए है। कपड़ा बाहर धोने केवल इसमें खंगालना चाह रहे और सुखाना चाह रहे तो आप इसमें ला के कर सकते हैं। सिंथेटिक के लिए इसमें आना है, ठीक है ना। मिक्स फैब्रिकेट में आप कोई सा भी कपड़ा मिला के इसमें धो सकते हैं। सिल्क स्पेशल, ठीक है ना, सिल्क केवल ही कटन्स और जो दाग वगैरह कपड़ा है। अच्छा, सिल्क का कपड़ा ये धोएगा जी हाँ। तो कलर छूटने का ये सिल्क में तो कलर नहीं छूटता है, नहीं, कुछ होता है सिल्क में भी सिल्क में कलर नहीं छूटता यहाँ तक हमको पता है, ठीक है ना। सिल्क के कटन्स जो कलर ज़्यादा दाग वाला कपड़ा है, ठीक है ना। लेगिंग्स सब वही लेगिंग्स वगैरह जो बोले हैं आपको, लेडीज वगैरह, ठीक है। डार्क वॉश कलरफुल कपड़ा के लिए है, ठीक है ना। रिपीट वॉश बस इसमें लगा देना, आपको सारा प्रोग्राम छोड़ देना है तो सारा प्रोग्राम वॉश इसमें सारा कुछ करके छोड़ देगा, ठीक है। मशीन जब सारा प्रोग्राम आवाज़ काम हो जाएगा तो एक आवाज़ करेगा, ये जैसे ये आवाज़ करेगा टी टी टी, इस तरह का आवाज़ करेगा। फिर उसके बाद ये डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा, ठीक है ना। फिर उसके बाद आपको कपड़ा वगैरह निकालने के बाद मशीन को ऑफ कर देंगे, ठीक। इसमें एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना है। और अगर कोशिश कर रहे इसमें लिक्विड यूज़ करने का ज़्यादा है, ठीक है ना। लिक्विड डिटर्जेंट नहीं। अच्छा, देखिए डिटर्जेंट सोडा है, कास्टिंग है, जिससे आपका ड्रम रफ करेगा। और डिटर्जेंट अगर डालते हैं मैम तो यहाँ पे डालेंगे, ठीक है ना। लिक्विड डाल रहे तो यहाँ पे डाल रहे, कम्फर्ट या इजी वगैरह डाल रहे तो यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। कंफर्ट या इजी डालेंगे तो इसमें, हाँ, और लिक्विड डाल रहे तो इसमें, और डिटर्जेंट पाउडर डाल रहे तो इसमें डिटर्जेंट जी हाँ। पाउडर। डिटर्जेंट इसलिए मना कर सर, देखिए पहला तो आपका ड्रम रफ होगा, ठीक है ना। दूसरा डिटर्जेंट 100% अंदर नहीं जाएगा, कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा जम जाएगा, जिससे आपका ये से जो कलर है ये डिसकलर होते चला जाएगा, वो जला देगा। और वो फिर धीरे धीरे आपका ड्रम भी, उसमें तो पानी कहाँ से रहेगा, डिटर्जेंट रहेगा तो पानी रहेगा ही रहेगा, तो धीरे धीरे आपका ड्रम जो है ना वो पूरा सड़ाते चला जाएगा। लिक्विड मिलता है क्या? मिलता है, लिक्विड सब मिलता है। हमारा आईबी का भी लिक्विड आता है, देख लीजिए, यदि यूज़ कीजिए, नहीं समझ में आएगा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। लिक्विड सारा कंपनी का आता है, गोदरेज का आता है, आपका सर्फ एक्सेल का आता है, एरियल का आता है, हमारा आईबी का खुद का हम आता तो है। एरियल और ये तो हम लोग कभी यूज़ नहीं किया ना, कभी ज़रूरत नहीं पड़ी इसलिए यूज़ नहीं किया, लेकिन ये इसको यूज़ कीजिए। इसको अगर यूज़ करते हैं तो ऊपर से उलेन कपड़ा के लिए, हार्ड कपड़ा के लिए हम लोग जो इजी या कंफर्ट यूज़ करते हैं वो सब यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें। अच्छा, अरे ये आपका सस्ता है, 335 रुपये में 1 लीटर का है। इससे 25 से 30 वॉश कर सकते हैं आप। इससे कपड़ा हमेशा सॉफ्ट रहेगा, कपड़ा में खुशबू रहेगा। उलेन कपड़ा, हार्ड कपड़ा जितना लिक्विड डिटर्जेंट मतलब तब मार्केट में मिल सकता है ना। एकदम, अगर